जगत गुरु सूर्याचार्य कृष्ण देवानंद जी की ओर ले चलते जिन्होंने द्वारिका में मुरली मंदिर पीठ की स्थापना की और आप हिंदुत्ववादी संगठन के भी चेयरमैन रहे आपने आदिवासियों की बहुत सेवा की और यह सेवा उन्हें जनता के बहुत करीब लाई 2009 में आपको जगत गुरु बनाया गया कृष्णदेव चैरिटेबल आपने ट्रस्ट बनाया और अनेका अनेक विधाओं द्वारा अनेका अनेक राहों द्वारा जनता का कल्याण करने की भरपूर चेष्टा की आपने ड्रग्स के खिलाफ लीकर के खिलाफ चेतना शिविर लगाए लोगों को जागरूक किया विकलांगों के लिए बहुत सारे कार्य किए और सच पूछिए वयम रक्षाम आपका आदर्श सिद्धांत रहा आपने भारतीय संस्कृति की संरक्षा की मैं निवेदन करूंगी अपने बीच उपस्थित स्वामी जी से स्वामी कृष्ण देवानंद जी महाराज से कि वो हमारे सामने अपने विचार रखें आज की बेला में पंचस्थ सभी संतगण सभी को साधुव आप में ही हमेशा एक आत्मीयता देखता हूं यदि कोई संगठन के अंदर एक आवाज देवे तो हजारों लोग रस्ते पर आवे ऐसा भारत का सबसे बड़ा सुवर्ण अलंकार यदि कोई है तो प्रजापिता ब्रह्म कुमारी विश्वविद्यालय का सौभाग्य हमारे सामने खड़ा दिखता है यह संस्था गीता के साथ साथ लक्ष्मी नारायण को आदर्श को लेके कृष्ण की मुरली को आदर्श लेकर आप सभी को मुरली सुनाते हैं अब तो समय आया है जगने और जगाने का यदि अगर आज नहीं जागेंगे तो विदेशों में क्या हो रहा है आप तो देख ही रहे पर हमारे इस स्वर्ण भारत के ऊपर कोई आग भी ऊपर करके देखने की हिम्मत नहीं करता है क्योंकि ये सारी आपकी ताकत है की ताकत कितना बड़ा काम कर रही है 140 देशों का ऐसा हिला रही है कि जिसके अंदर ओम शांति ओम शांति ओम शांति एक कितना बड़ा संदेश जा रहा है तो आज हम शांति कराने के लिए प्रयास कर रहे हैं हम शांति और सौभाग्य चाहते हैं विनय और विनम्रता चाहते हैं वैभवशाली इस सुवर्ण भारत को सौभाग्यशाली देखना चाहते हैं और उसके बीज हम सब बनना चाहते हैं यदि अगर आप प्रचार करेंगे तो एक एक घर के अंदर एक एक दीवा ओम शांति नाम का जब जलेगा तब शांति शांति हो जाएगी पर यह दिया जलाने की जवाबदारी आपकी और हमारी है गीता का ज्ञान अमृत पिलाने का जो हमें इस मधुबन से मौका दिया है इसका स्वर्ण स्वरूप कराने का मैं आप सभी से निवेदन करता हूं और मेरे वाणी को विराम देता हूँ ओम शांति